बहुत सारे लोगों को लोअर बैक में काइंड ऑफ स्टिफनेस फील होती है, उसके बाद वो कायरो के पास जाते हैं अपनी स्पाइन चटकवाने के लिए काइंड ऑफ। तो उसके लिए आपको करना क्या है, घर पे बैठ के कर सकते हो। एक पैर उठा के इस तरह से रखोगे और ये वाली एल्बो इस नी के पास रखोगे और अपना स्पाइन मतलब इस एल्बो से धक्का दोगे आप बाहर की तरफ ऐसे, और बेड के कोने पे बैठ के इस तरह से अपने आप को घुमा सकते हो। जहां तक एंड रेंज तक आप जा सकते हो वहां तक जाना है। इसमें कोई होल्ड नहीं है, कोई टाइम नहीं है, बस आपको एंड रेंज फाइंड करनी है कि आपको एंड रेंज कहाँ फील हो रही है। जैसे ही आपका क्रैक निकल जाएगा आपका पेन ठीक हो जाएगा।